Hello friends, let us continue friends from where we left in the last lecture about labor costing. Right, we started with the system of wage payments. Right, under labor costing, in the last lecture we started with systems of wage payment. Right, so what I told you that there has to be some system of on the basis of which we have to calculate the wages or the salaries that is payable to the labor. Right, and under the systems of wage payment I told you there are various systems like the time based system, the output based system, right, then the combination of time and output based system, then the premium bonus plans, group incentive plans, right? So all in all there are six systems that we are going to study. And in the last lecture what we studied was the time based system. We studied the first was time based systems. And time based systems I divided it into two parts, straight time rate system and the other was differential. Right, straight time rate system was on the basis of time spent in the factory. We have to make payment on the basis of the time that is being spent by the labor in the premises, right? And this differential time rate system is based on the efficiency. Right, this is not a very logical because in case of time based system it is not really easy to identify the efficiency, you know, it depends on your judgment, right? So it is not a very practical approach. If we talk about the differential time based system, it is not a practical approach if we are making the wage payments on the basis of time, right? Then I told you that this time based system, this constitutes our indirect labor cost. Right, what is indirect labor cost? Any cost which cannot be identified in one unit of a finished product, that is the indirect labor cost. Right, so this is what we discussed in the time based system. Now in this lecture what we are going to start with is the second method of wage payment, that is output based system. Output based system, right? Now output means number of units produced, right? Number of units produced of the finished product. तो अगर इसके बेसिस पे हमें पेमेंट करनी है ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड, राइट? अगर हम आउटपुट बेस्ड सिस्टम की बात करें, आउटपुट बेस्ड वेज सिस्टम की बात करें, तो इसको भी मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगा, इसको भी मैं बोलूंगा स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम. अगर आउटपुट बेस्ड सिस्टम की बात करें तो इसको हम बोलते हैं पीस रेट सिस्टम, राइट? द अदर नेम फॉर आउटपुट बेस्ड सिस्टम इज द पीस रेट सिस्टम. नाउ इफ आई डिवाइड द आउटपुट बेस्ड सिस्टम आई विल अगेन डिवाइड इट इनटू टू पार्ट्स एज आई डिड इन द टाइम बेस्ड सिस्टम. आई विल डिवाइड इट इनटू स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम एंड द अदर वन आई विल डिवाइड इट इनटू डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम. राइट, सो आई विल डिवाइड इट इनटू टू पार्ट्स, द स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम एंड द डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम. अब बात करते हैं स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम की. स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम क्या कहता है कि इट इज डायरेक्टली, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड मेथड है. वो कहता है जितने नंबर ऑफ यूनिट्स आपने प्रोड्यूस किए, आउटपुट क्या है, जितने नंबर ऑफ यूनिट्स आपने प्रोड्यूस किए, नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड इनटू रेट
पर यूनिट, राइट। अब इस चीज का ध्यान रखना, ये क्या बोलता है, जितने नंबर ऑफ यूनिट्स बनाए और रेट पर यूनिट, एक यूनिट का क्या रेट है उसके बेसिस पे हम तुम्हें पेमेंट करेंगे। अब मैं एक लेबर को बोलता हूँ, मैं एक टी शर्ट मैन्युफैक्चरर हूँ, राइट, मैंने बोल रखा है कि आपको हर एक टी शर्ट के लिए मैं 100 रुपये दूंगा, हर एक टी शर्ट के लिए मैं आपको 100 रुपये दूंगा। अब एक दिन में एक वर्कर ने 10 टी शर्ट्स बनाई तो मैं उसको कितने दूंगा, नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड क्या हुए मेरे 10, रेट पर यूनिट क्या है 100, तो मैं उसे कितने दूंगा, 1000 रुपये दे दूंगा शाम को। क्लियर? सो व्हाट इज अ स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम, इट सेज इट इज अ स्ट्रेट मेथड वेयर यू मल्टीप्लाई द नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड विद द रेट पर यूनिट। क्लियर? जितने यूनिट बनाए रेट पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर दो, दैट इज द स्ट्रेट पीस रेट सिस्टम। इट इज अ वेरी वेरी सिंपल मेथड, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि एक वर्कर ने कितने पीसेस बनाए, राइट, इट्स नॉट अ टफ जॉब। क्लियर? अब आए अगर हम डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम पर, डिफरेंशियल सिस्टम की मैंने यहाँ पे क्या कहा था, इट इज़ बेस्ड ऑन एफिशिएंसी, सेम चीज़ मैं यहाँ पे बोलूँगा। अगर आउटपुट बेस्ड की बात करें तो डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम में मैंने क्या, यहाँ पर मैं क्या बोलूँगा, एफिशिएंसी के ऊपर हम पेमेंट करेंगे, इट इज़ बेस्ड ऑन द एफिशिएंसी ऑफ वर्कर। वहां मैंने क्या बोला था कि एफिशिएंसी को जज करना इज नॉट वेरी इजी, इट इज टोटली बेस्ड ऑन द जजमेंट ऑफ द टॉप मैनेजमेंट। क्या यही चीज आउटपुट बेस्ड में एप्लीकेबल है? अगर आपको एफिशिएंसी जज करनी हो किसी वर्कर की, क्या आप आउटपुट बेस्ड में कर सकते हो या नहीं कर सकते? सर अगर आउटपुट बेस्ड की बात करें तो वी कैन चेक द एफिशिएंसी वेरी एक्यूरेटली, हम एफिशिएंसी आराम से चेक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि उसने नंबर ऑफ यूनिट्स कितने प्रोड्यूस किए। अब अगर एफिशिएंसी चेक करनी है तो हमें दो पैरामीटर्स चाहिए। कौन से दो पैरामीटर्स चाहिए? हमें दो पैरामीटर्स चाहिए, एक तो स्टैंडर्ड आउटपुट क्या है, राइट, एक हमें चाहिए कि एक्चुअल आउटपुट क्या है। एफिशिएंसी अगर चेक करनी है, अगर आउटपुट बेस्ड की बात करें तो इस केस में दिस एफिशिएंसी मेथड, दिस डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम इज एक्चुअली प्रैक्टिकल, इज एक्चुअली वेरी मच प्रैक्टिकल, एंड दिस मेथड इज ऑफन यूज्ड, प्रैक्टिकली ये यूज किया जाता है मेथड, दिस डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम बहुत यूज किया जाता है फैक्ट्रीज में, राइट, दिस इज अ प्रैक्टिकल मेथड अंडर आउटपुट बेस्ड सिस्टम, बट इट इज नॉट दैट प्रैक्टिकल अ मेथड अंडर टाइम बेस्ड सिस्टम। ये चीज ध्यान में रखना, क्योंकि टाइम बेस्ड में एफिशिएंसी जज करना बहुत मुश्किल है, इट इज टोटली जजमेंटल। आउटपुट बेस्ड में आप एफिशिएंसी जज कर सकते हो बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ यूनिट्स दैट इज प्रोड्यूस्ड बाय अ वर्कर। क्लियर है? सो अगर आउटपुट बेस्ड सिस्टम की बात करें तो मैं उसमें कहता हूं कि डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम इज एक्चुअली अ प्रैक्टिकल, इज एक्चुअली अ लॉजिकल सिस्टम इन द आउटपुट बेस्ड सिस्टम। क्लियर है? अब इसके लिए मैं कहता हूँ कि एफिशिएंसी अगर जज करनी है, एफिशिएंसी कैसे जज करोगे किसी भी वर्कर की, उसके लिए आपको दो चीज़ें चाहिए, कि स्टैंडर्ड आउटपुट क्या होनी चाहिए थी और एक्चुअल आउटपुट क्या है। अब मैं बोलता हूँ कि जो स्टैंडर्ड आउटपुट है, स्टैंडर्ड आउटपुट मेरी वन डे और आई कैन से 8 आवर्स की, दैट शुड हैव बीन 50 यूनिट्स, राइट। मैं अपने वर्कर्स को बोलता हूँ कि एक दिन 8 घंटे अगर आप काम करो तो आप 50 यूनिट्स आराम से प्रोड्यूस कर सकते हो, दिस इज द स्टैंडर्ड आउटपुट, राइट। अब आपके वर्कर ने प्रोड्यूस किए या तो 45 यूनिट्स प्रोड्यूस किए, पहला केस, राइट, केस टू आया कि उसने 53 यूनिट्स प्रोड्यूस किए। क्लियर? केस वन में आपके वर्कर ने आपको, आपने उसको स्टैंडर्ड दिया 50 यूनिट्स का, राइट, कि अगर आप तो 8 घंटे काम करोगे तो आप 50 यूनिट्स आराम से प्रोड्यूस कर सकते हो। लेकिन डे एंड पे आपके एक वर्कर की जो एक्चुअल प्रोडक्शन थी, जो एक्चुअल आउटपुट थी, दैट वाज 45 यूनिट्स, तो इस केस में आप एफिशिएंसी जज कर सकते हो या नहीं?
बिल्कुल कर सकते हो सर. इस केस में एफिशिएंसी क्या होगी? आई कैन से एफिशिएंसी इज लेस देन 100%, राइट? क्योंकि 50 यूनिट्स का था, उसने 45 किए, मतलब उसने एफिशिएंटली काम नहीं किया, उसने अपना 100% इनपुट नहीं दिया. अगर वो 100% देता तो वो 50 यूनिट्स प्रोड्यूस कर सकता था. क्लियर है? तो इसका मतलब एफिशिएंसी क्या है? एफिशिएंसी इज द एफर्ट दैट इज बीइंग पुट इन बाय द वर्कर. समझ में आया? एफिशिएंसी इज द एफर्ट दैट इज बीइंग पुट इन बाय द वर्कर, राइट? अगर वो अपना 100% देता तो वो 50 यूनिट्स प्रोड्यूस कर सकता था, लेकिन उसने 45 किया, तो दैट मींस उसकी एफिशिएंसी जो है दैट इज लेस देन 100%. अब अगर इस केस की बात करें, इस केस में मैं कह सकता हूँ एफिशिएंसी इज ग्रेटर देन 100%. मतलब मैंने उसको कहा था कि आप 8 घंटे में 50 यूनिट क्रिएट कर सकते हो, लेकिन उसने 53 करके दिखाए. दैट मीन्स ही गेव मोर देन 100% ऑफ इनपुट. कैसे? उसने जी लंच ब्रेक 1 घंटे की होती है, उसने आधे घंटे की लंच ब्रेक की, आधा घंटा उसने काम में यूटिलाइज किया, जिसकी वजह से उसने 3 यूनिट एक्स्ट्रा प्रोड्यूस किए. क्लियर? सो व्हाट दैट वर्कर डिड, ही गेव हिज मोर देन 100% ऑफ हिज एफर्ट. और यही अगर होता कि उसने, यही अगर होता कि उसने 50 यूनिट्स प्रोड्यूस किए होते तो क्या होता? तो उस केस में जो मेरी एफिशिएंसी है दैट वुड हैव बीन 100%. क्लियर? दैट वुड हैव बीन 100%. मतलब जितना मेरे को चाहिए था उसने अपना 100% दिया और उसने 50 यूनिट्स प्रोड्यूस करके दिए. This is how the differential piece rate system can be applied in the factories, and that is how it is actually applied. That is how it is actually applied. Clear? अब एक चीज है इसमें, आउटपुट बेस में मैंने कहा था इट इज नॉट अ लॉजिकल सिस्टम. यहां पर मैं कह रहा हूं इट इज अ लॉजिकल सिस्टम. लेकिन एक चीज बताओ, ये जो स्टैंडर्ड आउटपुट है ये कौन डिसाइड करेगा? ये जो स्टैंडर्ड आउटपुट है, यहां पे थोड़ा सा रोल जजमेंट का आएगा. क्यों? क्योंकि इट इज बेस्ड ऑन द जजमेंट ऑफ द टॉप मैनेजमेंट और द सुपरवाइजर और द हेड ऑफ द वर्कर्स. तो एक जजमेंट बेस्ड है स्टैंडर्ड आउटपुट, राइट? और ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट अदर इंडस्ट्रीज आर डूइंग, राइट? बट स्टिल इट इज अ वर्केबल मैथड. इट इज क्वाइट अ वर्केबल मैथड आई वुड से, राइट? इट इज स्टिल अ वेरी मच वर्केबल आउटपुट, क्योंकि जो स्टैंडर्ड आउटपुट है दैट विल बी नियर अबाउट, बहुत ज्यादा वेरी नहीं करेगी, राइट? दैट विल बी क्वाइट अ नियर अबाउट, बहुत ज्यादा वेरी नहीं करेगी. इट इज नॉट टोटली बेस्ड ऑन जजमेंट्स, इट इज बेस्ड ऑन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसिस ऑल्सो, राइट? सो इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ जजमेंट्स प्लस द प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, राइट? सो देर इज ऑल्सो अ रोल ऑफ लिटिल बिट जजमेंट, बट ऑल्सो कॉम्बिनेशन ऑफ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस. क्लियर? सो दिस मैथड इज वेरी मच प्रैक्टिकल इन केस ऑफ आउटपुट बेस्ड सिस्टम और द पीस रेट सिस्टम. डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम इज क्वाइट अ प्रैक्टिकल मैथड, राइट? एफिशियंसी ऑफ, इट डिपेंड्स अपॉन द एफिशिएंसी ऑफ द वर्कर्स. एफिशिएंसी हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड, राइट? उसके लिए हमें दो पैरामीटर्स चाहिए कि हमारी स्टैंडर्ड आउटपुट क्या है और हमारी एक्चुअल आउटपुट क्या है वर्कर की, राइट? तो स्टैंडर्ड को अगर एक्चुअल से कंपेयर करेंगे तो हम उसका वेरियंस निकाल सकते हैं कि कितना कम है या कितना ज़्यादा है. अगर एक्चुअल आउटपुट स्टैंडर्ड से कम है तो दैट मींस वर्कर ने अपना 100% नहीं दिया. और इन केस एक्चुअल आउटपुट जो स्टैंडर्ड से ज्यादा है तो दैट मींस वर्कर ने अपना मोर देन 100% दिया. क्लियर? एंड अगर एक्चुअल आउटपुट स्टैंडर्ड के इक्वल है दैट मींस वर्कर ने अपना 100% इनपुट दिया है. क्लियर? अब दूसरी चीज, टाइम बेस में भी मैंने किया था. अब मेरे को यह बताओ, ये जो आउटपुट बेस्ड मेथड है, अगर आउटपुट बेस्ड मेथड की बात करें,
राइट, तो क्या ये डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है मेरी, क्या ये मेरी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है या मेरी इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट है, ये चीज बताओ कि जो आउटपुट बेस्ड मेथड है क्या वो मेरी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट है या मेरी इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट नाउ. राइट, टाइम बेस्ड में मैंने कहा था कि हम जो कॉस्ट है, जो टाइम बेस्ड सिस्टम के ऊपर हम वेजेस की कॉस्ट है, दैट कैनॉट बी आइडेंटिफाइड इन वन यूनिट ऑफ द प्रोडक्शन, सो दैट इज माई इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट. क्या आउटपुट बेस्ड कॉस्ट को हम एक यूनिट पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं? सर बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि हम पेमेंट यूनिट्स के हिसाब से कर रहे हैं. राइट, हम क्या कर रहे हैं, पेमेंट किस बेसिस पे कर रहे हैं, हम यूनिट्स के बेसिस पे कर रहे हैं कि जितने यूनिट बनाए उतनी पेमेंट. तो हम एक यूनिट की उसकी कॉस्ट निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? सर बिल्कुल निकाल सकते हैं. एक यूनिट की कॉस्ट है उसकी 100 रुपीज़. अगर मेरे पास 20 वर्कर काम कर रहे हैं तो इंटू 20 मेरी टोटल लेबर कॉस्ट एक यूनिट की क्या होगी, 2000 रुपये. समझे? तो दिस कॉस्ट कैन बी आइडेंटिफाइड इन वन यूनिट ऑफ अ फिनिश्ड प्रोडक्ट. सो नाउ टेल मी वेदर इट इज अ डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और एन इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट. दिस आउटपुट बेस्ड सिस्टम इज माई डायरेक्ट लेबर कॉस्ट एंड नॉट इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट. राइट, वाई? बिकॉज दिस कॉस्ट कैन बी आइडेंटिफाइड इन वन यूनिट ऑफ प्रोडक्शन. क्लियर? दिस कॉस्ट कैन बी आइडेंटिफाइड इन वन यूनिट ऑफ प्रोडक्शन. क्लियर है फ्रेंड्स? तो अब अगर बात करें आउटपुट बेस्ड सिस्टम की, तो सर क्या यह खत्म हो गया? सर नहीं, अभी खत्म नहीं हुआ आउटपुट बेस्ड सिस्टम. आउटपुट बेस्ड सिस्टम में मैंने ये बोला कि जो डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम है, इट इज़ अ वेरी प्रैक्टिकल एंड वर्केबल मेथड. सर बिल्कुल प्रैक्टिकल वर्केबल मेथड है. कैसे है मैंने वो भी समझा दिया आपको. स्टैंडर्ड आउटपुट ले लो, एक्चुअल आउटपुट ले लो, कंपेयर करो, उसके बेसिस पे इनपुट. तो ऐसे ही कुछ स्कॉलर्स ने सिस्टम्स निकाले, इस बेसिस पे उन्होंने कुछ अपनी थ्योरीज बनाई. तो अगर हम डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम की बात करेंगे, If I talk of differential piece rate system, right? I have two methods under this differential piece rate system. One method is given by Taylor, that is known as Taylor's differential piece rate system, right? और दूसरा method दिया Marek's differential piece rate system, right? Marek's differential piece rate system. तो differential piece rate, that is a practical, a workable method, and two people have given the different theories related to this. टेलर्स डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम एंड मैरिक्स डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम. किस बेसिस पे इन दोनों ने किस क्या बेसिस लिया? एफिशिएंसी बेसिस ली. राइट, तो दोनों ने एफिशिएंसी को बेस मान के उन्होंने किस तरह से वेजेस आइडेंटिफाई करनी है उसका मेथड दिया दोनों ने. टेलर ने भी दिया और मैरिक ने भी दिया. टेलर के रूल्स थोड़े से डिफरेंट थे, मैरिक के रूल्स थोड़े से डिफरेंट थे, लेकिन दोनों का बेसिस सेम था, दैट वॉज द एफिशिएंसी ऑफ द वर्कर. अगर दोनों के हम बेसिस की बात करें, दोनों का बेसिस सेम था, दैट वॉज द एफिशिएंसी ऑफ द वर्कर. राइट, दोनों का बेस सेम था, लेकिन दोनों के मेथड्स अलग थे कि एफिशिएंसी कैसे आइडेंटिफाई की जाए और आइडेंटिफाइड एफिशिएंसी को ध्यान में रख के उसको वेजेस कैसे आइडेंटिफाई करनी है, हमें वेजेस कैसे कैलकुलेट करनी है. राइट, सो दीज आर द टू मेथड्स अंडर द डिफरेंशियल पीस रेट सिस्टम. दीज टू मैथड्स विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर. राइट, विल डू दिस मच ओनली इन दिस लेक्चर फ्रेंड्स, एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर विल डू टेलर एंड मैरिक्स मैथड. विल कवर बोथ द मैथड्स, टेलर एंड मैरिक डिफरेंशियल
piece rate system. So these are very easy methods, nothing to worry about, right? So we'll cover both the methods in the last lecture, in the next lecture, along with the practical problems, right? These are very easy methods, nothing to worry about. These are very, very easy methods, right? क्योंकि दोनों का base same है, दोनों ने efficiency लिया, just उन्होंने अपनी terminologies को थोड़ा सा mold किया, right? कि कैसे identify करनी है, उस चीज़ को उन्होंने थोड़ा सा mold किया, right? So in the next lecture, we'll cover both these topics, the Taylor and the Marix differential piece rate system, right? So thank you so much, guys. If you have any queries, you can mail me at ksateaching@gmail.com, right? Thank you so much, friends.